अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाहौर में मुलजिम ने 14 साल लड़की को पार्क में ले जाकर ज्यादती का निशाना बनाया। ग्रेर इकबाल पार्क में एक और हवा की बेटी को ज्यादती का निशाना बनाया गया। पुलिस ने मुबीना मुलजिम को हिरासत में ले लिया है। निजी न्यूज चैनल हम न्यूज के मुताबिक लाहौर में वाक़या ग्रेर पार्क में 14 साल लड़की को ज्यादती का निशाना बनाया गया। पुलिस ने वाक़या की इतला मिलने पर मुबीना मुलजिम को हिरासत में ले लिया है। पुलिस के मुताबिक जेर हिरासत मुलजिम लड़की को वरगला कर ग्रेर पार्क लाहौर लाया और इसे ज्यादती का निशाना बनाया।